वेलकम एवरीवन, आपका फिर से स्वागत है क्लिकबेट फैक्ट्स के ऊपर। और आज हम एक बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक कवर करने वाले हैं जो कि होने वाला है क्रेजी थॉट्स पार्ट 2। तो जैसा कि पार्ट 1 में हमने देखा ही होगा, हमने बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चन इंटरनेट से उठा के और आपको समझाए थे कि उनके आंसर्स क्या हैं। तो सेम आज हम करने वाले हैं। हम बहुत सारे क्वेश्चंस आज फिर से इंटरनेट से उठा के जो हमसे पूछे गए हैं या फिर इंटरनेट पर लोगों ने डाले हैं, तो उसका आंसर आज हम इस वीडियो में देंगे। तो बहुत मजा आने वाला है। स्टे ट्यून्ड टू दिस चैनल, मेक श्योर टू लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर दिस वीडियो ताकि आपको नॉलेज मिले और मेरे को अप्रिशिएशन और खुशी मिले, क्योंकि आपका एक लाइक मेरे लिए बहुत मैटर करता है। तो चलो शुरू करते हैं। क्या आप जानते हैं अगर मार्स पे अर्थक्वेक आता है तो उसको क्या बोला जाता है? क्या आप जानते हैं कि अगर आप पूरे अर्थ के बीच में एक होल कर दें और आप जंप करें तो आपके साथ क्या होगा? क्या आपको ये पता है कि एनिमल्स सुसाइड भी कमिट करते हैं? तो जी हाँ, ऐसे ही कुछ क्वेश्चंस के आंसर मैं आज इस वीडियो में देने वाला हूं। तो स्टे ट्यून्ड टू द लास्ट क्वेश्चन, क्योंकि बहुत सारे क्वेश्चंस बहुत इंटरेस्टिंग होने वाले हैं। तो चलो शुरू करते हैं। तो पहला क्वेश्चन पूछा गया है कि मार्स पे अगर अर्थक्वेक आता है तो उसको अर्थक्वेक ही बोला जाता है? तो नहीं, अगर मार्स पे भूकंप आता है तो उसको हम मार्सक्वेक कहते हैं, अर्थक्वेक नहीं कहते। अर्थक्वेक अर्थ पे आने वाले को बोलते हैं और मार्स पे आने वाले को मार्सक्वेक कहते हैं। तो अगला क्वेश्चन पूछा गया है कि जैसे तो नॉर्मल बसेस में आपने देखा होगा कि इमरजेंसी एग्जिट नाम के डोर्स होते हैं जो पीछे लगे होते हैं। बट एक क्वेश्चन पूछा गया है किसी बहुत ही शातिर इंसान ने। वो ये पूछ रहे हैं कि क्या प्रिजनर्स की जो कैदियों की बस होती है, प्रिजनर्स की जो बस होती है, क्या उसमें भी वो होता है? अगर होता है तो उसको यूज क्यों नहीं करते? तो इसका आंसर ये है कि होता है, बट उसकी जो चाबी होती है वो या तो उसके ड्राइवर के पास होती है या फिर एस्कॉर्टिंग व्हीकल जो होता है जो उसके आगे पीछे चल रहा होता है या किसी सिक्योरिटी गार्ड के पास होती है। तो होता है बट इजीली एक्सेस नहीं होता उनके पास इतना उसका। तो तीसरा क्वेश्चन जो पूछ रहे हैं ये महान इंसान, वो ये पूछ रहे हैं कि अगर किसी गवर्नमेंट व्हीकल ने या फिर किसी गवर्नमेंट ऑथराइज्ड यानी कि ट्रैफिक पुलिस वाले ने ही अगर कोई चालान या कोई रोड वायलेशन की है तो उसका चालान कौन भरेगा? क्योंकि जो व्हीकल होगा वो तो गवर्नमेंट के नाम से रजिस्टर्ड होगा, तो इसका चालान कौन भरेगा? तो इसका आंसर मैं आपको अपने इंस्टाग्राम अकाउंट पे देने वाला हूं, जो आपको यहाँ पे भी शो हो रहा होगा। तो प्लीज मेरे को इंस्टाग्राम पे फॉलो करना, क्योंकि वहां पे मैं इस चीज का आंसर और बहुत सारे इंटरेस्टिंग अपडेट्स वहां पे देता रहता हूं। तो प्लीज मेक श्योर टू फॉलो माई इंस्टाग्राम हैंडल। अब चलते नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो जैसा कि आपको पता है कि आजकल बहुत ट्रेंड चल रहा है और न्यूज़ वगैरह और मूवीज़ वगैरह में भी काफ़ी बॉल्डनेस का यानी गंजेपन का काफ़ी ज़्यादा क्रेज चला हुआ है। तो उसी के ऊपर एक बंदे ने पूछा हुआ है आज, अगर एक इंसान गंजा है और वो अगर शेफ की नौकरी करता है या फिर किसी रेस्टोरेंट में काम करता है तो क्या उसको हेयरनेट पहनने की ज़रूरत है? तो ये बहुत चीज डिपेंड करती है। तो इसके बेसिकली हाँ और ना दोनों आंसर हैं। तो हाँ जो बोलते हैं वो ये है कि अगर वो पॉलिसी सबके लिए अप्लाई होती है, तो अगर वो पॉलिसी बहुत रिजिड है तो वो बेसिकली सब पे अप्लाई होगी, और अगर वो सब पे अप्लाई होगी तो चाहे वो गंजा हो, चाहे उसके बाल हो, चाहे वो कुछ भी हो, उसको पहननी पड़ेगी। और अगर रूल्स मैंडेटरी ना हो तो जरूरी नहीं है कि उसको पहननी पड़े, बट उसी केस में अगर किसी इंसान के बाल हैं तो उसको पहननी पड़ेंगी। तो इट्स ऑल अबाउट रूल विच वी ऑल ब्रोक एवरी डे, एवरी टाइम, एवरी डेकेड। अगले क्वेश्चन में फिर से बहुत सारी साइंस जुड़ चुकी है। तो ये इंसान ये पूछ रहे हैं कि अगर हम अर्थ के बिल्कुल सेंटर में एक होल कर दें, बिल्कुल बीच में, और अगर हम उसमें से कूदें। A few moments later. A few moments later. More moments later. तो हमें कितना टाइम लगेगा नीचे पहुंचने में? ऐसा कुछ सोच रहे हो तो आज तक ऐसा पॉसिबल नहीं हुआ और ऐसा होगा भी नहीं पॉसिबल कि हम इतना डीप खोद सकें जमीन को। और अगर इन केस हमने चलो मान लिया खोद भी देते हैं तो वो जो टनल होने वाले है ना वो 7918 माइल्स होने वाले है, जो कि लगभग इतने किलोमीटर्स होता है। तो इसको जब हम खोद लेंगे तो पहली जो प्रॉब्लम आएगी वो ये आएगी कि हमारा जो अर्थ का टेम्परेचर होता है वो बहुत ज़्यादा धीरे धीरे हॉट होता जाता है, तो जिसकी वजह से आप जल जाओगे। पर अगर चलो अब इसको भी हमने मान लिया कि आप नहीं जलते तो क्या होगा? अगर हमने मान लिया कि चलो सब कुछ ठीक है, एक टनल बना दी है, उसको पूरा प्रोटेक्ट कर दिया है, वो सब सही है, और आप उस पर कूदते हो, तो क्या होगा? क्या आप अर्थ के इस तरफ पहुंच जाएंगे बहुत जल्दी? तो अगर ऐसा हो पाता तो आप अर्थ
के इस साइड से इस साइड पहुंचने में सिर्फ 45 मिनट्स लगाते। बट इवेंचुअली और थोड़े से फिजिक्स की मदद से जो कि हमारे ऐसे निकलता है, वो ये बोलता है कि अगर इस केस में आप कूदते हो तो जब आप सेंटर की तरफ पहुंच जाओगे तो ग्रेविटी आपको पुल बैक कर लेगा और आप जहां से कूदे थे आप वहीं पे फिर से वापस आ जाओगे। तो अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो अगला क्वेश्चन ये पूछा गया है कि जो हमने एक वीडियो में बताया था पहले भी कि जो हमारी ISS होती है यानी कि इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन जो होता है वो अर्थ के बहुत जल्दी चक्कर काटता है विद इन अ डे। तो क्या जो एस्ट्रोनॉट्स होते हैं वो लोग रेगुलरली अपनी घड़ी को अपडेट करते रहते हैं या फिर उनके लिए कोई और अपडेट करता है उनकी घड़ी को? तो जैसा कि आप लोगों को पता है कि जो ISS है वो दो और दो से ज्यादा कंट्रीज से मिलके बना हुआ है। तो मेजरली वहां का जो टाइम फॉलो होता है वो GMT फॉलो होता है, जो कि कुछ ये स्टैंडर्ड होता है। और इसमें ये माना जाता है कि रशिया और US दोनों ने एक समझौता किया हुआ है जिसमें वो दोनों एक्सेप्ट करते हैं कि दे विल फॉलो GMT। और आपको बता दूं इंडिया IST फॉलो करता है, जो कि कुछ ये फिगर्स होते हैं एज कंपेयर टू GMT। तो अगला क्वेश्चन जो पूछा गया है वो अगर आपको याद हो तो हमने पिछले वीडियो में एक साउंड की बात की थी कि अगर हम एक साउंड की स्पीड में भाग रहे हैं और उसी वक्त हमने अपना आईपॉड कान में लगाया तो क्या हम उस आईपॉड को सुन पाएंगे? तो अगर आपको उसका आंसर जानना है तो प्लीज मेरी पुरानी वीडियो को रेफर करना। तो कुछ इसी से जुड़ा हुआ फिर से उसी इंसान ने ये क्वेश्चन पूछ लिया है कि अगर हम एक गाड़ी को लाइटनिंग स्पीड से दौड़ा रहे हैं, जो कि कभी पॉसिबल नहीं हो सकता क्योंकि आइंस्टाइन बाबा ने ये बोला है कि कोई भी चीज जिसमें मास हो वो लाइटनिंग स्पीड पर जा ही नहीं सकती। अगर चलो मान लिया अगर ऐसे केस में अगर वो गाड़ी जा रही है लाइटनिंग स्पीड पे और अगर वो अपनी हेडलाइट ऑन कर ले तो क्या होगा? तो यार देखो इसका आंसर ये है कि जब कोई, तो आइंस्टाइन ये बोलते हैं और बहुत सारे थ्योरी ये बोलती हैं कि कोई भी चीज जिसमें मास हो यानी कि एक कार जैसी चीज कभी भी लाइटनिंग स्पीड को अटेन नहीं कर सकती। तो हम मान लेते हैं कि चलो 99% भी अचीव कर लिया लाइटनिंग स्पीड का। तो इस केस में ये होगा कि जो बंदा स्टेशनरी यानी कि बाहर से उस गाड़ी को देख रहा है, तो उस केस के अंदर वो जब उस गाड़ी को देखेगा, यानी कि हम या आप में से कोई अगर उसको रोड से देखता है तो उसको एक दिखेगा कि एक गाड़ी जा रही है और सेम डिस्टेंस पे एक लाइट जा रही है। तो यानी कि आप गाड़ी को और लाइट को देख पाओगे अपनी आंखों से लिटरली एक ही स्पीड पे जाते हुए। अमेज्ड भाई, बहुत स्मार्ट बंदे हैं यार हमारे वर्ल्ड के अंदर, मानना पड़ेगा बॉस। तो अगला क्वेश्चन बहुत इंटरेस्टिंग है तो बहुत ज़्यादा डिप्रेसिंग सा भी है। तो ये पूछने हैं कि क्या एनिमल यानी कि जानवर सुसाइड कमिट करते हैं? तो इस क्वेश्चन का आंसर देने के लिए मुझे एक रेफरेंस लेनी पड़ेगी क्योंकि ये आंसर मैं आपको बहुत इंटरेस्टिंग वे में बताना चाहता हूँ और इसके बारे में ज़्यादा से ज़्यादा बात करना चाहता हूँ। और हो सका तो इस टॉपिक के ऊपर मैं एक सेपरेट वीडियो बनाऊंगा जो पूरी हम कवर करेंगे इसी चीज़ के ऊपर। तो स्टार्ट करते हैं कि इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। तो कई एनिमल सेल्फ डिस्ट्रक्टिव बिहेवियर शो करते हैं अपने अंदर, यानी कि ये है कि वो खुद का खात्मा कर लेते हैं। और वो किसकी वजह से होता है? किसी एक्सटर्नल फैक्टर्स की वजह से या फिर किसी इंटरनल फैक्टर्स की वजह से। तो इसी टॉपिक को मैं कवर करता हूं जल्दी से। तो उसका एक रीजन ये बताया जाता है कि कुछ पैरासाइट्स ऐसे होते हैं जो कि एक होस्ट बॉडी यानी कि उस जानवर के अंदर उसको इतना ज्यादा एनकरेज या अंदर से इतना ज्यादा इंस्पायर कर देते हैं कि वो किसी प्रेडेटर यानी कि जो उसको मारने वाला है उसके सामने बहुत बोल्ड हो जाए और बहुत ओपन हो जाए वाइल्ड के अंदर, ताकि उसके मरने के चांसेस ज्यादा हो जाए। और वो पैरासाइट ऐसा क्यों करता है? क्योंकि वो जो पैरासाइट होता है वो एक नई होस्ट चाहता है, यानी कि जो प्रेडेटर उसको खाएगा वो पैरासाइट उसके दिमाग में चला जाएगा, फिर वो उसका भी बिहेवियर मैनिपुलेट करेगा ताकि वो भी यही करे और उस पैरासाइट को हमेशा एक नया होस्ट मिलता रहे। मैन दैट पैरासाइट इज वेरी डेडली। तो कई एनिमल अपने फैमिली या फिर अपने जो ग्रुप होता है उसको बचाने के लिए भी सुसाइड करते हैं ताकि उनको उसकी अटेंशन मिल सके। यानी कि सिंपल सी बात मैं ये बोलूं कि अगर किसी जानवर को ये लग रहा है कि उसका जो परिवार है या उसका जो मेंबर्स हैं सारे वो खतरे में है और वो अलर्ट करना चाहता है उन लोगों को कि हमारे आसपास कोई प्रेडेटर है, तो वो क्या करता है? वो सुसाइड कर लेता है ताकि वहां के जो बाकी बंदे हैं उसकी फैमिली है वो और अलर्ट हो जाए और उस प्रेडेटर से बच जाए। वियर्ड आई नो, बट ये रियल है
और बहुत सारे इंटरेस्टिंग फैक्ट्स और ऐसे जुड़े हुए जो कि मैं बाद में बताऊंगा आप लोगों को एक अलग वीडियो के अंदर। तो अगला क्वेश्चन जब मैंने पढ़ा तो मैंने ये जाना कि हमने जो लास्ट वीडियो में बात की थी वो वाली एम्बुलेंस वाली, अगर आपको याद हो तो उसी से जुड़ा एक क्वेश्चन यहाँ पे भी आया है हमारे पास। तो इस क्वेश्चन में ये पूछ रहे हैं कि एक सर्जन अगर एक ऑपरेशन थिएटर में सर्जरी कर रहा है, तो आपको ये पता होगा कि कोई भी दिल के जो ऑपरेशन होता है, सही होता है ना, हाँ सही होता है, तो यहाँ का अगर कोई ऑपरेशन कर रहा है तो मिनिमम 2 सर्जन अलाउड होते हैं एक ऑपरेशन थिएटर के अंदर। तो अगर उन दोनों में से एक को अटैक आ जाए तो डॉक्टर पहले किसको बचाएगा? तो जैसा कि इस केस में ऐसा होता है कि जो सर्जन को हार्ट अटैक या जो भी बीमारी हुई है उसको दूसरे वार्ड में शिफ्ट किया जाएगा, और जो मेन सर्जन जो पहले ही सर्जरी कर रहा था वो उसी पे कंटिन्यू करेगा जिस पेशेंट पे वो पहले कर रहा था, और उसको दूसरे डॉक्टर्स को के भरोसे सौंप दिया जाएगा और वो ट्रीट करेंगे। लोगों को बहुत टेंशन एंजाइटी होगी। क्या आपको पता है ब्लेस यू क्यों बोलते हैं? इसका आंसर मैं आपको वीडियो के लास्ट में दूंगा। तो अगला क्वेश्चन एक इंसान ने ये पूछा है कि अगर बिजली ओशन पे गिरती है तो सारी मछलियां मर क्यों नहीं जाती? क्यों चाहते हो भाई लोगों को मारना? अच्छा लगता है क्या? हर किसी को मारने पे तुले हुए हो? तो चलो जोक्स अपार्ट, तो इसका आंसर ये है कि जो ओशन होता है उसमें बहुत सारा सॉल्ट होता है, और जो सॉल्ट वाटर होता है वो एक गुड कंडक्टर होता है इलेक्ट्रिसिटी का। तो जब वो इलेक्ट्रिसिटी ओशन के ऊपर टकराती है तो वो डीप डाउन नहीं जाती है बल्कि उसके सरफेस में फैल जाती है। तो यानी कि जब वो गिरती है और जो उस गिरने के सरफेस एरिया के अंदर जो मछली ऊपर होंगी वो जरूर मरेंगी, पर उसके नीचे वाली मछलियां नहीं मरती, जो मोस्टली नीचे ही होती हैं। तो मोस्टली जो मछली होती हैं वो बच जाती हैं, और प्लीज लोगों को बचने दो, मारो मत। तो अगला और लास्ट क्वेश्चन ये पूछा गया हमसे कि जो हम वॉच टाइम देखते हैं मूवीज का, और जैसे बताते हैं कि ये मूवी इतने मिनट की है, तो क्या उसमें वो क्रेडिट जो पार्ट होता है वो लास्ट में चलता रहता है बहुत देर तक, क्या वो उस वॉच टाइम में इंक्लूड होता है? और अब क्या मार्वल की मूवी को छोड़ के किसी और के क्रेडिट सीन को देखते हो? तो इसका आंसर कमेंट सेक्शन में बताना मेरे को अभी। और इसका आंसर ये है कि हाँ इंक्लूड होता है, पूरी मूवी इंक्लूड होती है, द टाइम्स में लिखा होता है वो पूरा इंक्लूड होता है। इवन मार्वल के जो मोस्टली मूवीज होती हैं उसमें लास्ट में एक सीन होता है जो कि एक हिंट देता है कि आगे मूवी में क्या होने वाला है। पूरा पैसे भरे तो पूरा एसी बेसी का मजा लेके आइएगा। तो जैसा कि मैंने बोला था लास्ट क्वेश्चन में कि वो लास्ट क्वेश्चन है, बट वो लास्ट क्वेश्चन नहीं था, क्योंकि लास्ट क्वेश्चन ये है तो लास्ट क्वेश्चन ये है कि ब्लेस यू छींकते वक्त क्यों बोलते हैं? तो इसका आंसर ये है कि जब आप छींकते हो तो आपका जो दिल होता है ना वो कुछ मिली सेकेंड के लिए बंद हो जाता है और फिर से पंप होना शुरू हो जाता है। तो इसका मतलब क्या है, एक तरीके से आपका जो दिल होता है ना वो आपकी पूरी लाइफ टाइम में कभी बंद नहीं होता, एक्सेप्ट जब आप छींकते हो, तो उस टाइम पे ही माना जाता है कि आपने दोबारा रीबर्थ लिया है या कि आप दोबारा जन्मे हैं। तो इसीलिए बोला जाता है ब्लेस यू कि तुम्हें दोबारा से एक जीवन मिला है, और इस जीवन का अच्छे से उपयोग करें, लोगों को मारे नहीं, अच्छे क्वेश्चंस पूछें। तो आई होप आप लोगों को ये वीडियो बहुत पसंद आई होगी। पसंद आई तो प्लीज लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना अपने सभी दोस्तों के साथ। विद दैट सेड, दैट्स मी निर्मित सामलोदिया साइनिंग ऑफ, ओवर एंड आउट, बाय बाय।